हेलो गाइस, मैं आज शोरूम जा रहा था। कुछ बाइक में प्रॉब्लम आ रही थी उसको ठीक करने के लिए। सोचा कि आप सबके साथ भी ये प्रॉब्लम शेयर करता हूँ, क्योंकि ये सबके साथ ही आती होगी ये प्रॉब्लम ना। तो गाइस अभी मैं घर आ चुका हूँ। प्रॉब्लम ज़्यादा कुछ नहीं थी। उन्होंने बोला कि कुछ तार की जो है आवाज़ आ रही है, वायरिंग की आवाज़ आ रही है। आपको मैं दिखाता हूँ, ये वायरिंग देख सकते हैं आप। तो उन्होंने कहा कि इस वायरिंग की आवाज़ आ रही है, अब नहीं आ रही, उन्होंने ठीक कर दिया। तो गाइस आज के लिए इतना ही था। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।